हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय इंस्टाग्राम। आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं मस्त एग्जॉस्ट साउंड का। एक है हमारे पास अपाचे RTR 310 और दूसरी है हमारे पास R15। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट और शेयर कर देना। और सबसे पहले करते हैं R15 को स्टार्ट। और ये सुनो इसका एग्जॉस्ट साउंड। पहले ये नॉर्मल पे है, अब रैप करते हैं इसको। तो R15 का आपने साउंड सुन लिया, अब करते हैं RTR को स्टार्ट। और RTR का साउंड सुनाता हूँ मैं आपको, कमेंट करके बताना कि किसका साउंड आपको ज़्यादा अच्छा लगा। ये नॉर्मल का साउंड है विदाउट ट्रैक। अब इसको करते हैं रैप। तो ज़्यादा तो नहीं, बट मुझे लगता है कि हाँ, डबल का तो अंतर था ही। बाकी आप लोग कमेंट करके बताओ कि आपको कैसा लगा। और वीडियो अच्छी लगी तो दबा के शेयर कर देना आप लोग।